हे व्यूअर्स, वेलकम टू अवर चैनल। अगर आपको भी XIPTV प्लेयर में साउंड प्रॉब्लम आ रही है कि साउंड अच्छे से सुनाई नहीं दे रही है, तो इसका सॉल्यूशन बताऊंगा कि कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व करा जाए। तो इसको सॉल्व करने के लिए कुछ मेथड हमको ट्राई करना है जिससे आपकी जो प्रॉब्लम है वो 2 मिनट में सॉल्व हो जाएगी। तो कैसे सॉल्व किया जाए, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और जो स्टेप्स बताऊंगा उनको फॉलो करें। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले हमें इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें अपने जो डिवाइस है उसमें जो प्ले स्टोर है उसको ओपन करना पड़ेगा। तो प्ले स्टोर ओपन करते वक्त तो जिस ऐप में प्रॉब्लम आ रही है उसको सर्च कर लेना है यहाँ पे सिंपली। तो उस ऐप को मैं यहाँ पे सर्च कर रहा हूँ, तो देख सकते हो। तो सर्च करने के बाद क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अगर यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन दिखेगा तो ठीक है, तो अपडेट कर लीजिएगा। अगर बाई चांस अपडेट का ऑप्शन नहीं दिख रहा है तो एक बार अनइंस्टॉल कर दीजिए इस ऐप को और फिर से इंस्टॉल कीजिएगा। और फिर से इंस्टॉल करने के बाद एक बार ट्राई कीजिएगा। अगर प्रॉब्लम सॉल्व होगी तो ठीक है, नहीं होगी तो हमें एक और मेथड है वो ट्राई करना पड़ेगा। सबसे पहले क्या करना है, सेटिंग में जाना है, डिवाइस की सेटिंग में आने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे ऐप्स का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद जाना है मैनेज ऐप्स में। तो मैनेज ऐप्स में आने के बाद यहाँ पे सर्च करना है वूट ऐप को। तो ऐप को सर्च करने के बाद हमें यहाँ पे क्या करना है, तो जैसे मैं अपने ऐप को सर्च करूँगा तो उसको सर्च करने के बाद इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ सेटिंग है वो करनी पड़ेगी। तो क्या करना है, सबसे पहले स्टोरेज में जाना है। स्टोरेज में जाने के बाद क्लियर कैच कर देना है स्टोरेज का क्लियर कैच करने के बाद हमें जाना है ऐप परमिशन पे। तो ऐप परमिशन पे जाने के बाद यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स की परमिशन देखेगी। 1 बाय 1 सारी परमिशन है उनको इनेबल कर दीजिएगा और ध्यान रखिएगा कोई भी परमिशन यहाँ पे डिनाई नहीं करनी है। तो यहाँ पे सारी परमिशन इनेबल कर देता हूँ मैं, आपको भी सेम स्टेप फॉलो करना है। अदर परमिशन पे जाना है, वहाँ भी सारी परमिशन इनेबल कर देनी है। ये सब करने के बाद यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा हमें रिस्ट्रिक्ट डाटा यूसेज का, तो इस पर क्लिक करना है और उसको इनेबल कर देना है। यहाँ पे वाईफाई मोबाइल डाटा दोनों को इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पे क्लियर डिफ़ॉल्ट का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद एक बार अपने डिवाइस को रीस्टार्ट कर दीजिएगा। जैसे आप अपने डिवाइस को रीस्टार्ट करने के बाद इस ऐप को चलाओगे, जो भी प्रॉब्लम आ रही थी वो बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी। तो वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।